हेलो क्लास, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू आवर ऑनलाइन क्लास विथ बेस्ट इंग्लिश स्कूल। आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एंड डूइंग योर होमवर्क डेली। सो टुडे इन फिफ्थ स्टैंडर्ड वी आर गोइंग विथ इंग्लिश सब्जेक्ट। इन इंग्लिश वी आर लर्निंग आवर यूनिट 8। लास्ट लेक्चर वी सो द क्वेश्चन आंसर ऑफ द पॉम। Today we are going to start our story. Its name is The Little Bully. Do you know of any child who tease other or pushes them around? What would you call such a child? Read the story and see how Hari, a little boy, troubles other children. So in this story there is a one boy whose name is Hari, who always tease other children. So let's see how Hari, a little boy, troubles other children. Once upon a time, not so very long ago, there was a small boy called Hari. Although he wasn't very big, he was strong and he loved to tease all the boys and girls who went to school with him. What he loved to do most was to pinch. What he loved to do most was to pinch. Pinch means, हम जब किसी को pinch, कहीं पे आप गुजराती में बोलते हो चुटली, उसको हम क्या करते हैं, pinch. Okay? So, He could make a big bruise appear in half a second. Another trick he played was tricking people with a pin. So you can guess how all the children hated him. They tried pinching him back, but that was not good because he could always pinch harder. They didn't like telling their teacher because that was telling tales. It so happened that the class went for a picnic to the seaside for a whole day. All the children were most excited. On that day, the sun shone bright and all the children were wild with excitement. They crowded into the train and sat down. But nobody wanted to sit next to Hari because he always pinched. When they arrived at seaside, out jumped all the children with a shout of joy. Down to the sands they raced hand in hand, but nobody took Hari's hand. Nobody bent near him. Hari was angry. He went to a sandy corner near a rocky pool and sat down by himself. He took out his lunch and looked at it. It was a good lunch. There were 2 hard-boiled eggs, 6 jam sandwiches, 3 pieces of bread and butter, a ginger cake, and a bar of a chocolate. He would eat it all by himself. He wouldn't offer anything to anyone. Just as he was beginning on the eggs, he heard a hoarse voice near him. Good morning. I am so pleased to meet a boy like you. Hari turned around and stared in fright. Whatever do you think he saw? Hari saw a monster crab walking sideways out of the pool. His eyes were on the ends of short scales and he looked most queer. He held out his front claw to Hari. Hari put out his hand to shake the crab's claw. But to his surprise and anger, the crab opened his pincers and nipped his hand to so hard that the little boy yelled. Ah, here is my good cousin, said the crab patiently. And to Hari's honor,
He saw a large sandy lobster clawing heavily out of the pool. Before the little boy could stop him, the lobster took his hand in his great pincer-like claws and pinched it so hard that Hari yelled in pain. Then he stared at the pool in surprise, for out came sandy-colored simpers and prawns, more crabs and another large lobsters, and they pricked Hari till he was soon black and blue with their pinching. Don't you like it? Said all the creatures in surprise. Why? We were told you would love to see us because you were a champion pincher and pricker yourself. Come, come, join in the fun. Hari leapt to his feet, crying loudly. His lunch rolled into the pool, and when the crabs and lobsters saw it, they ran to it and began to feast angrily. Hari saw that they had forgotten him for a time, and he turned and ran for his life, tears streaming down his cheeks. They only did to me what I keep doing to the other children, he thought, but how it hurt, and now how I hated those crabs and lobsters. I suppose the other children hate me too. Well, I jolly well shan't pinch or prick any more. So, in this picture, there is a one boy whose name is Hari, who always pinch other child. हरी जो लड़का है वो क्या करता है, दूसरों बच्चे को परेशान करता है, उनको पिंच करता है, और इतना जोरदार पिंच करता है कि वो जो निशान बन जाता है ना, वो थोड़े ही सेकंड में वो निशान आ जाता है। दूसरे बच्चे उसको वापस पिंच करते हैं, लेकिन वो इतना ज़्यादा जोर से नहीं कर पाते कि जितना ये हरी कर पाता है। सो ही इज़ अ चैम्पियन इन पिंचर। आफ्टर इट एक दिन क्या होता है, ये बच्चे उनकी कंप्लेंट भी नहीं करते, टीचर को कुछ नहीं करते। सो एक दिन क्या होता है, सारे बच्चे घूमने के लिए यानी पिकनिक पे जाते हैं। कहाँ पे जाते हैं? सी साइड। ओके, पूरे दिन के लिए वहाँ पे जाते हैं। उसके लिए बच्चे बहुत ही एक्साइटेड होते हैं। फिर जब जिस दिन उनको जाना होता है, तब वो सन बहुत ही ज़्यादा ब्राइट होता है। सारे बच्चे एक्साइटमेंट में चिल्लाते हैं, खुशी के मारे चिल्लाते हैं, कूदते हैं, और सब बच्चे ट्रेन में बैठने के लिए जाते हैं। लेकिन हरि के साथ कोई भी नहीं बैठता ट्रेन में। क्यों? क्योंकि हरि सबको पिंच करता रहता है। उसके बाद जब वो अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाते हैं, व्हेन दे रीच टू देयर डेस्टिनेशन, वो सारे बच्चे कूद के बाहर उतरते हैं, हाथ में हाथ डाल के चलना स्टार्ट करते हैं रेत के ऊपर, सैंड के ऊपर। लेकिन हरि का हाथ कोई भी नहीं पकड़ता, क्योंकि सारे बच्चे उसे हेट करते हैं। वो सबको परेशान करता रहता है, मारता है, पिंच करता है, यानी इस तरह से परेशान करता है, तो कोई भी बच्चा उसे पसंद नहीं करता। तो ये देख के हरि को गुस्सा आ जाता है कि किसी ने भी उसका हाथ नहीं पकड़ा। तो वो क्या करता है, नदी का एक जो किनारा होता है जहाँ पर रेत होती है, वहाँ जाकर बैठ जाता है, अकेले बैठ जाता है। ठीक है, जो सी होता है उसके किनारे पे जाके बैठ जाता है। अब वो अपने लंच की तरफ देखता है कि उसके लंच में क्या क्या था। बहुत ही अच्छा लंच था। तो देयर वेज अ टू हार्ड बॉइल्ड एग्स, सिक्स जैम ऑफ सैंडविचेस, थ्री पीसीस ऑफ ब्रेड एंड बटर, अ जिंजर केक एंड अ बार ऑफ चॉकलेट। सो मैनी थिंग्स इन लंच। तो वो ये देख के खुश हो जाता है और वो खुद ही खाने लगता है। बाकी जो सारे बच्चे थे उनमें से किसी से भी नहीं पूछता कि तुम्हें खाना है। जब हम ब्रेकफास्ट करते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, या आप जब अपना रिसेस टाइम में लंच करते हो, तो आप अपने एक दूसरे के साथ सैर करते हो ना, आप तो इसकी तरह किसी को भी परेशान नहीं करते। बट हरि इतना गंदा काम करता था, इसलिए उसने किसी को भी नहीं दुआ। अब क्या होता है, वो जैसे ही खाने का स्टार्ट करता है, तो उसको एक वॉइस सुनाई देती है, गुड मॉर्निंग, मुझे तुम्हें मिलकर खुशी हुई, आई एम सो प्लीज टू मीट यू लाइक यू, मीट अ बॉय लाइक यू। तो वो घूम के देखता है, तो क्या देखता है, मॉन्स्टर क्रैब। देखो ये आपको दिख रहा है। अब वो उससे हाथ मिलाता है, तो जब हाथ मिलाने के लिए जाता है, तो वो अपना जो आगे का जो मुंह होता है वो खोल के उसके हाथ को पकड़ लेता है, जोर से पिंच जैसा कर देता है। देखो आपको पिक्चर में दिख रहा है, तो उसको तो दर्द होने लगता है। उसके बाद वो बोलते हैं कि मेरे दूसरे फ्रेंड्स भी है जो तुमसे मिलना चाहते हैं। देखो ये पिक्चर में दिख रहे हैं आपको,
ये भी सारे उसको पिंच करते हैं, सारे वो करते हैं। अब तो हरी पूरा पिंच पिंच से उसका क्या हो जाता है, ब्रूस हो जाते हैं सारे शरीर पे, है ना, सारी बॉडी पे। तब वो उससे बोलते हैं सारे लोग, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा हमने तुम्हारे साथ ऐसा किया, हमने तो सुना था कि तुम तो चैंपियन हो पिंचर में, तो चलो तुम भी हमें ज्वाइंट करो और हमारे साथ खेलो। पर हरी क्या करता है, नीचे जोर से बैठता है और रोने लगता है। उसका सारा खाना समुद्र जो सी होता है वहाँ पे चला जाता है। तो वो खाने के पीछे ये जो सारे मॉन्स्टर आए थे वो सारे उसके पीछे भागते हैं। अब जाके लास्ट में हरी को रियलाइज़ होता है कि सारे बच्चे मुझसे नफरत क्यों करते हैं, बिकॉज आई पिंच्ड धैम, मैं उनको क्या करता हूँ, पिंच करता हूँ, उनको परेशान करता हूँ, इसीलिए सारे बच्चे मुझे नफरत करते हैं। अब देखो यहाँ पे ये जो मॉन्स्टर आए थे, क्रैब आए थे, इन्होंने भी हरी को पिंच किया तो हरी को भी वो गुस्सा आया, वो भी उसे अच्छा नहीं लगा। तब उसको लास्ट में रियलाइज़ होता है, फिर वो क्या डिसाइड करता है कि अब से मैं किसी को भी परेशान नहीं करूँगा। ओके, सो फ्रॉम दिस स्टोरी वी हैव टू लर्न दैट वी शुड नॉट टीज एनी वन, वी शुड नॉट टीज और पुशिस देम अराउंड, यानी किसी को भी हमें परेशान नहीं करना चाहिए। ओके, सो लेट्स कम टू द न्यू वर्ड्स, देयर आर न्यू वर्ड्स, ब्रूस BRUISE, तो इंजर बाय ब्लो टू बॉडी, हरी टेरिबल, हॉर्सेस रफ एंड डीप साउंडिंग, पिंसर ग्रिपिंग टूल, स्टॉल मेन स्टेम, निप्ड यानी पिंच्ड। सो यू हैव टू राइट दिस न्यू वर्ड्स इन योर नोटबुक, आफ्टर रीड इन योर प्रोजेक्ट देयर इज अ एनीथिंग। देखो ये रहा, देयर इज अ, नाउ पेस्ट ड्रॉ द पिक्चर ऑफ एनी एनिमल, यहाँ पे आपको किसी भी एक एनिमल का पिक्चर ड्रॉ करना है। सो आफ्टर इट देयर इज अ पिक्चर हैपनिंग, दिस इज द पिक्चर ऑफ अ गार्डन, दिस इज द पिक्चर ऑफ अ पार्क, दे यू हैव टू डिस्क्राइब दिस पिक्चर। सो लेट्स डू, दिस इज अ पिक्चर ऑफ अ पार्क, देयर आर मैनी चिल्ड्रंस, देयर इज अ ब्यूटिफुल फ्लावर्स, there are many swings, one boy is swinging, then one boy is eating chocolate, one girl and boy are fighting for climb to hari, so they it will discuss in the question answer. So first of all you have to write these new words in your notebook and learn it. Okay, in next lecture we will go with the question answer of the story and read this story loudly 2 times at home. Okay students, so stay home, stay safe, do your homework daily.